जब आप किसी काम में बोर हो रहे होते हो तो आपको उबासी आती है ना? है ना? और इस उबासी को कंट्रोल करना बहुत ज्यादा मुश्किल है। लेकिन क्या आपको पता है, जिस उबासी के पीछे आपने अपने पिछवाड़े में डंडे तक झेले हैं, वो आपकी सेहत के लिए कितना फायदेमंद है। जब किसी भी चीज का एक्सेस यूज आपके माइंड के टेम्परेचर को बहुत ज्यादा बढ़ा देता है, जैसे कि मोबाइल, तो उस टाइम पे ये उबासी आपके माइंड को ठंडा रखने का काम करती है। और इसके अलावा उबासी आपके माइंड को ज्यादा मात्रा में O2 यानी कि ऑक्सीजन देने का काम भी करती है। तो इसलिए गाइस, उबासी लेते रहो, क्योंकि ये आपकी सेहत के लिए बहुत ज्यादा जरूरी है।